Today, I am going to revise history, lesson nationalism in India. So in this term, you are having only one chapter from history, and that is nationalism in India. And from this lesson, you will get map also, map of 2 marks. And you have done the map work, and you have done this chapter thoroughly. Today, I am going to revise. So first of all, this chapter starts with the First World War. First World War started in 1914. And ended in 1918. तो इससे आपका इस लेसन का लिंक क्या है कि इस लेसन में ये पूछा जाता है हाउ फर्स्ट वर्ल्ड वार क्रिएटेड द फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म अमंग इंडियंस. फर्स्ट वर्ल्ड वार से लोगों के मनों में नेशनलिज्म कैसे आया, तो यू हैव टू राइट दैट. फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप लिखोगे ना कि फर्स्ट वर्ल्ड वार स्टार्टेड इन 1914 एंड एंडेड इन 1918. In this war was held between Allied and Central Powers. In this war, India had no enmity with any country. India kisi ke saath koi enmity nahi thi. But India was the colony of Britain in those days. And Britain jo tha na, that was Allied power. Britain Allied power tha. India was colony of Britain. So British forced Indians to, British followed forced recruitment. Forced Indian peasants and workers to join the army. So British forced Indians to help in this war. उन्होंने कहा कि आप हमारी इस वार में help कर दो. And after war, they would introduce reforms in Indian administration. So Indians joined this war. Though forced recruitment was followed by the British, so Indians participated in this war. So many Indians lost their life because वो कौन सा soldiers थे? उन्हें कौन सा आर्ट पता था, हाउ टू फाइट. तो मैनी इंडियंस लॉस देयर लाइफ एंड मोस्टली यंगस्टर की डेथ हुई थी इंडिया में. तो आफ्टर वार, एज द वार वाज ओवर, तो वार में तो सबको ही लॉस हुआ था. एज द वार वाज ओवर, ब्रिटिश टर्न्ड मोर होस्टाइल टुवर्ड्स इंडियंस. उन्होंने रिफॉर्म्स तो क्या करने थे, दे इंक्रीज टैक्सेशन, they increased revenue. Though peasants went to fight war, they were not in condition to pay revenue. But British never remitted revenue. They postponed, but they never remitted revenue. तो उन्होंने revenue rates जो थे वो भी बढ़ाए, taxes increase किए. And in, during the years of the First World War, British ने एक नया tax Indians पे लगाया after the war, that was income tax. So Indians had to pay so many taxes to the British. So उन दिनों ना इंडिया में 2 famines भी आए, and 13 million Indians lost their life. So इंडिया में और प्रॉब्लम बढ़ गई, फूड शॉर्टेज हो गई, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई इंडिया में. So British exploited Indians. They didn't help the Indians under such conditions. They only exploited Indians. Politically, socially, economically. So in this way, all this created the feelings of nationalism among Indians. क्योंकि Indians को लगा कि अगर ये तो foreigners हैं, foreign rule है, तो अगर अपनी government होती तो क्या ऐसी condition में वो उनकी help ना करती. तो उनको ये चीज़ एक realize हुई कि foreign rule के अंदर है. तो that's why First World War created the feelings of nationalism among Indians. तो क्योंकि इंडिया वॉज, हम कहते हैं ना कि पोलिटिकली सोशली इकोनॉमिकली एक्सप्लॉयटेड बाय ब्रिटिश, वेल्थ ऑफ कंट्री वॉज ड्रेन टू ब्रिटेन. तो इस वजह से सब कुछ, तो ऑल दिस क्रिएटेड द फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म अमंग इंडियंस. अब गांधी जी ड्यूरिंग, जब वार स्टार्ट हुई तो गांधी जी वॉज इन साउथ अफ्रीका. गांधी जी केम टू इंडिया in 1950, coming of Mahatma Gandhi, 1915. Gandhi ji India mein 1915 mein aaye. Before coming to India, he was in, kahan the maine abhi bataya, South Africa ka. Ek minute, Gandhi ji, ye apne year yaad rakhna. To Gandhi ji came to India in 1915.
बिफोर कमिंग टू इंडिया ही वॉज अ साउथ अफ्रीका. गांधी जी कहाँ थे? साउथ अफ्रीका. एंड इन नाइन्थ क्लास यू हैव रेड ऑल्सो इन साउथ अफ्रीका रेशियल डिस्क्रिमिनेशन वॉज फॉलोड. देर वॉज रेशियल डिस्क्रिमिनेशन अपार्टहाइड इन साउथ अफ्रीका. ब्लैक्स इंडियंस वर ट्रीटेड बैडली बाय वाइट्स. इंडियंस वर ऑल्सो ट्रीटेड एज ब्लैक्स इन साउथ अफ्रीका. तो गांधी जी वॉज इन साउथ अफ्रीका, तो उन्होंने वहां पे जब डिस्क्रिमिनेशन देखा ना विद इंडियंस, तो ही स्टार्टेड सत्याग्रह मूवमेंट इन साउथ अफ्रीका. साउथ अफ्रीका में सत्याग्रह मूवमेंट लॉन्च की. पूछते पेपर में विच मूवमेंट वॉज लॉन्च बाय महात्मा गांधी इन साउथ अफ्रीका. सत्याग्रह सत्याग्रह मूवमेंट इन साउथ अफ्रीका. ऐसी क्या जरूरत पड़ी कि उन्हें साउथ अफ्रीका में मूवमेंट लॉन्च करनी पड़ी? बिकॉज इन साउथ अफ्रीका इंडियंस वर ट्रीटेड बैडली बाय वाइट्स. इंडियंस वर ट्रीटेड एज ब्लैक्स. इन साउथ अफ्रीका देयर वाज रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. ब्लैक्स एंड इंडियंस वर ट्रीटेड बैडली. तो गांधी जी ने तो इंडियंस के लिए ये मूवमेंट लॉन्च की थी इन साउथ अफ्रीका, सत्याग्रह मूवमेंट. अब सत्याग्रह का मीनिंग, सत्या मीन्स ट्रुथ. सत्या मीन्स ट्रुथ. ग्रह मीन्स लड़ना, फाइट. सत्याग्रह का अगर हम हिंदी में मीनिंग देखें तो इट मीन्स फाइट फॉर ट्रुथ. फाइट फॉर ट्रुथ, सच के लिए लड़ना. इनजस्टिस के अगेंस्ट आवाज उठानी. तो ये था इस मूवमेंट में गांधी जी ने ये बोला हुआ था, रेज योर वॉइस अगेंस्ट इनजस्टिस. इनजस्टिस टॉलरेट नहीं करना, पर सब कुछ जो भी करना है आपने नॉन वायलेंट रह के करना है. वायलेंट नहीं होना, ये गांधी जी का हमेशा मैसेज रहा है कि आपने इनजस्टिस के अगेंस्ट आवाज उठानी है. फाइट फॉर ट्रुथ, सच के लिए लड़ो. तो ये था. अब गांधी जी केम टू इंडिया 1915 में इंडिया. तो तब आपको पता ही है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर वॉज गोइंग ऑन. एंड व्हेन ही केम टू इंडिया ओन द एडवाइस ऑफ हिज पॉलिटिकल गुरु, अपने पॉलिटिकल गुरु की एडवाइस पे गांधी जी ने, गोपाल कृष्ण गोखले उनके एडवाइस पे गांधी जी ने पूरे इंडिया का राउंड लिया. ही टुक द राउंड ऑफ होल इंडिया एंड ही वॉज सैड व्हेन ही टुक द राउंड ऑफ होल इंडिया बिकॉज ही सॉ हाउ अनटचेबल्स वर ट्रीटेड बैडली बाय हाई कास्ट हिंदूज. उन्होंने पहले तो साउथ अफ्रीका में देखा कि इंडियंस के साथ कैसे पुअर ट्रीटमेंट हो रहा है ना. फिर इंडिया के भी देखा कि इंडिया में ही लोग आपस में कैसे डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं. हाउ हाई कास्ट हिंदूज डिस्क्रिमिनेटेड द अनटचेबल्स, एक तो उन्होंने ये देखा. फिर उन्होंने साथ में देखा हाउ इंडियंस वर एक्सप्लॉयटेड बाय ब्रिटिश, कि कैसे ब्रिटिश इंडियंस को एक्सप्लॉयट करी जा रहे हैं. तो ये सब कुछ देख के गांधी जी को बहुत दुख हुआ. एंड ही डिसाइडेड टू लॉन्च सत्याग्रह मूवमेंट इन इंडिया आल्सो. उन्होंने इंडिया में भी सत्याग्रह मूवमेंट लॉन्च करने का डिसीजन लिया. आई हैव टोल्ड यू द मीनिंग ऑफ सत्याग्रह. इन दिस मूवमेंट गांधी जी आस्क सत्याग्रहीज दैट इफ योर फाइट इज अगेंस्ट इनजस्टिस देन रेज योर वॉइस अगेंस्ट इनजस्टिस. तो सत्याग्रह मूवमेंट इंडिया में भी लॉन्च हो गई. अब इंडिया में आए 1915, 1916 में. अब ये सारा ईयर वाइज आपको लर्न रखना है. इन 1916 गांधी जी गए चंपारण. चंपारण इन बिहार. चंपारण बिहार का एक विलेज है. आप कहोगे इन 1916, 1915 इंडिया आए, 1916 गांधी जी वेंट टू चंपारण. चंपारण विलेज इन बिहार. बिहार का एक विलेज है, अभी भी है. 1916 इवेंट चंपारण विलेज इन बिहार. अब चंपारण की इसको कहते हैं इंडिगो प्लांटर्स मूवमेंट. इसको कहा जाता है इंडिगो प्लांटर्स मूवमेंट इन चंपारण. चंपारण के जो पीजेंट्स थे ना, दे डिडंट वांट टू ग्रो इंडिगो. वो इंडिगो ग्रो नहीं करना चाहते थे. British forced them to grow indigo. Indigo, you know it very well. British carried indigo to Britain to dye milk cloth. So
चंपारण के विलेज जो पीजेंट्स थे ना, दे वर फोर्स्ड बाय ब्रिटिश टू ग्रो इंडिगो. नो दे डिडंट वांट टू ग्रो इंडिगो बिकॉज इट वॉज अनप्रॉफिटेबल क्रॉप. उनको कोई फायदा नहीं होता था. दे रिफ्यूज टू ग्रो इंडिगो. गांधी जी वेंट टू हेल्प द पीजेंट्स. इसको कहा जाता है इंडिगो प्लांटर्स मूवमेंट. इस चंपारण में जब गांधी जी गए तो इसको कहा जाता है इंडिगो प्लांटर्स मूवमेंट. पेपर में अगर पूछे इंडिगो प्लांटर्स मूवमेंट कहाँ पे लॉन्च हुई तो चंपारण, चंपारण इन बिहार इन 1960. अब 1917 गांधी जी वेंट टू खेड़ा इन खेड़ा डिस्ट्रिक्ट इन गुजरात. इसे कहते हैं पीजेंट सत्याग्रह. पीजेंट सत्याग्रह. Here, peasants were not in a condition to pay revenue to the British government. In 1917, Gandhi ji went Kheda. Kheda kahan pe hai? Gujarat. Kheda district in Gujarat. Yahan pe jo peasants the na, they were not in condition to pay revenue. Wo revenue nahi de pa rahe the British ko. They were not in condition to pay revenue to the British government. They wanted to remit their revenue. तो गांधी जी वेंट देयर टू हेल्प द पीजेंट्स टू रिमिट देयर रेवेन्यू. इसको कहा जाता है पीजेंट सत्याग्रह मूवमेंट. इसे कहते हैं इंडिगो प्लांटर्स मूवमेंट. ये है पीजेंट सत्याग्रह मूवमेंट. ठीक. तो गांधी जी केड़ा गए टू हेल्प द पीजेंट्स टू रिमिट देयर रेवेन्यू. नेक्स्ट इन 1918. तो मैंने पहले भी बताया ब्रिटिश नेवर रिमिटेड रेवेन्यू. वो हमेशा यही कहते होते थे अगर नहीं देना इस साल नहीं देना तो इट्स ओके नेक्स्ट ईयर डबल दो. इन 1918 गांधी जी वेंट अहमदाबाद. 1918 में गांधी जी वेंट अहमदाबाद. अहमदाबाद इन गुजरात. इसे कहते हैं कॉटन मिल वर्कर्स मूवमेंट. कॉटन मिल वर्कर्स मूवमेंट अहमदाबाद. गांधी जी वेंट अहमदाबाद टू हेल्प द कॉटन मिल वर्कर्स. अब यहाँ पे जो मिल वर्कर्स थे ना देयर वेजेस वर लेस एंड देयर वर्किंग आवर्स वर मोर. तो गांधी जी वेंट टू हेल्प द वर्कर्स कॉटन मिल वर्कर्स टू इंक्रीज देयर वेजेस एंड टू रिड्यूस देयर वर्किंग आवर्स. तो इसे कहते हैं कॉटन मिल वर्कर्स मूवमेंट. नाउ लिसन अगेन. इंडिगो प्लांटर्स मूवमेंट, पीजेंट सत्याग्रह मूवमेंट एंड कॉटन मिल वर्कर्स मूवमेंट. यू हैव टू लर्न दीस. तो इसे कहते हैं थ्री सत्याग्रह राउंड्स ऑफ महात्मा गांधी. तो दीज आर द थ्री सत्याग्रह राउंड्स दैट वर टेकन बाय महात्मा गांधी आफ्टर कमिंग टू इंडिया. 15 में इंडिया आए, 16 चंपारण, 17 खेड़ा, 18 अहमदाबाद. तो इनके नाम भी आपको आने चाहिए. चंपारण को कहते हैं इंडिगो प्लांटर्स मूवमेंट, खेड़ा पीजेंट सत्याग्रह मूवमेंट, कॉटन मिल वर्कर्स मूवमेंट अहमदाबाद. तो दिस इज अबाउट सत्याग्रह मूवमेंट. अब इंडिया में 1919 की अगर बात करें, अब आ गया 1919 ब्रिटिश पास्ट रॉलेट एक्ट. 1919 में ब्रिटिश ने रॉलेट एक्ट पास कर दिया. अब अंडर जस्टिस रॉलेट, एक मिनट, 14 में वर्ल्ड वॉर स्टार्ट, 15 गांधी जी केम टू इंडिया, 16 ही वेंट टू चंपारण, 17 ही वेंट टू खेड़ा, 18 अहमदाबाद एंड 1919 में आपने बहुत कुछ पढ़ना है. सबसे पहले तो रॉलेट एक्ट. It was passed by British under Justice Rowlatt. अब ये एक्ट जो था इसे ब्लैक बिल्स भी कहते हैं. Rowlatt Act was also known as Black Bills. अब इस एक्ट में क्या था, इंडियंस ब्रिटिश कुड अरेस्ट एनी इंडियन विदाउट ट्रायल फॉर 2 years. किसी भी इंडियन को, जैसे किसी पे भी ब्रिटिश को शक होता तो ब्रिटिश कुड अरेस्ट एनी इंडियन विदाउट ट्रायल फॉर 2 years. किसी को भी उठा के 2 साल के लिए जेल में डाल देते थे वो.
Indians had no right to appeal Daleel and Vakeel. So, Indians were against royal attempt. इसे ब्लैक बिल्स भी कहा गया, क्योंकि इंडियंस को कोई राइट नहीं था, राइट टू अपील, राइट टू दलील एंड राइट टू वकील, ऐसा कोई राइट ब्रिटिश ने इंडियंस को नहीं दिया था। तो इंडियंस ने इसके अगेंस्ट आवाज उठाई, रॉयल एक्ट के अगेंस्ट, जिसे ब्लैक बिल्स भी मैंने बोला गया। तो इंडियंस वर अगेंस्ट रॉयल एक्ट, गांधी जी वाज आल्सो अगेंस्ट रॉयल एक्ट, गांधी जी भी रॉयल एक्ट के अगेंस्ट थे। अब इस एक्ट के अगेंस्ट गांधी जी ने रॉयल सत्याग्रह स्टार्ट किया। फर्स्ट ऑफ ऑल ही डिक्लेयर्ड हड़ताल, उन्होंने होल इंडिया में हड़ताल डिक्लेयर की। गांधी जी डिक्लेयर्ड हड़ताल, आपने हड़ताल वर्ड ही बोलना है, हड़ताल इन होल ऑफ इंडिया ऑन 6 अप्रैल। मैंने पहले बोला था 1919 में आपने इतना कुछ पढ़ना है, 1919, ये भी 1919 का ही इंसिडेंट है, ठीक है। रॉयल एक्ट वाज पास्ड इन 1919, हड़ताल वाज डिक्लेयर्ड बाय महात्मा गांधी ऑन 6 अप्रैल। उन्होंने कहा पूरे इंडिया में हड़ताल होगी अगेंस्ट रॉयल एक्ट, जो कि 1919 में पास हुआ था, ब्लैक बिल्स। तो उन्होंने हड़ताल डिक्लेयर कर दी इन होल ऑफ इंडिया ऑन 6 अप्रैल 1919। अब पूरे इंडिया में हड़ताल, तो हड़ताल में जो जो होता है आप वही लिखोगे कि शॉप्स वर क्लोज, लिकर शॉप्स वर पिकेटेड अप। तो व्हाट डू मीन बाय पिकेट, उसमें आप बताओगे कि जब किसी जगह की एंट्री बैन हो जाए, पिकेट PICKET, पिकेट टू बैन द एंट्री ऑफ सम प्लेस, जैसे कि लिकर शॉप्स थी, वहां से ब्रिटिश को बहुत इनकम होती थी लिकर शॉप्स से, तो लोगों ने लिकर शॉप्स जो थी ना उनकी एंट्री बैन कर दी, लिकर शॉप्स की एंट्री बैन की। तो लोगों ने हड़ताल में जो जो की आप बताओगे, स्कूल कॉलेजेस सब बंद थे, पीसफुल प्रोसेशन वर गोइंग ऑन, क्योंकि गांधी जी वायलेंस में बिलीव नहीं करते थे। तो आप कहोगे कि पॉलिटिकल लीडर्स डिलीवर्ड स्पीचेस, जो जो पीपल बर्नड ब्रिटिश गुड्स एंड इनकरेज द पीपल टू यूज इंडियन गुड्स, ये सब कुछ हो रहा था ड्यूरिंग हड़ताल। तो ये आप अपने वे से लिख सकते हो, ठीक। नेक्स्ट, फिर आप यहीं पे बताओगे देयर वाज हड़ताल इन अमृतसर आल्सो। अब ऑल ओवर इंडिया में हड़ताल थी, तो अमृतसर में भी थी। तो अमृतसर में क्या हुआ, एक प्रोसेशन, पीसफुल प्रोसेशन वाज गोइंग ऑन इन अमृतसर, बट ब्रिटिश अरेस्टेड डॉक्टर सत्यपाल एंड डॉक्टर पिचलू, ये टू पॉलिटिकल लीडर्स को ना ब्रिटिश ने अरेस्ट कर लिया। ब्रिटिश अरेस्टेड डॉक्टर सत्यपाल एंड डॉक्टर पिचलू। तो दिस वाज नॉट टॉलरेटेड बाय पीपल, दे डिमांडेड टू रिलीज दीज लीडर्स, टू रिलीज डॉक्टर सत्यपाल एंड डॉक्टर पिचलू। तो लोग थोड़ा सा वायलेंट हो गया अमृतसर में, ब्रिटिश ने लोगों पे लाठी चार्ज किया, ब्रिटिश डिड लाठी चार्ज इन अमृतसर ऑन पीपल एज पीपल टर्न्ड वायलेंट, क्योंकि वो तो चाहते थे सिर्फ डॉक्टर सत्यपाल एंड डॉक्टर पिचलू को रिलीज कर दिया जाए। ब्रिटिश ने लोगों पे स्ट्रिक्ट एक्शन लिया। अब अमृतसर में थोड़ी सी वायलेंस हो गई, तो ब्रिटिश हैड टू कॉल जनरल डायर, तो इनको जनरल डायर को इंग्लैंड से बुलाना पड़ा। अब जनरल डायर इंडिया आ गया, जनरल डायर ने आते ही इंडिया में सबसे पहले मार्शल लॉ पास किया। मार्शल लॉ, अकॉर्डिंग टू मार्शल लॉ, क्या होता है मार्शल लॉ, यू हैव टू लर्न वन, पेपर में पूछा जाता है व्हाट डू मीन बाय मार्शल लॉ। मार्शल लॉ वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय जनरल डायर इन अमृतसर, व्हेन ही केम टू अमृतसर, ही रीच्ड अमृतसर, तो ही इंट्रोड्यूस मार्शल लॉ इन अमृतसर। अब इससे इसमें क्या था, जो इंडियंस थे ना, दे वर नॉट अलाउड टू मूव इन ग्रुप, वो ग्रुप में नहीं चल सकते थे, दो या तीन से ज्यादा इकट्ठे लोग नहीं चल सकते थे, तो ही इंट्रोड्यूस मार्शल लॉ इन अमृतसर। अब अमृतसर में आ गई बैसाखी, 13 अप्रैल 1919। अब ये भी आपको याद रखना है, 1919 का ही है अभी, 13 अप्रैल 1919।
अब क्या था? बैसाखी। तो मैनी आउटसाइडर्स इन अमृतसर के टू गोल्डन टेम्पल और दुर्गियाना मंदिर और बैसाखी फेयर। लोग गोल्डन टेम्पल या दुर्गियाना मंदिर आए थे दूसरी स्टेट से, आउटसाइडर्स थे वो, केम फ्रॉम अदर स्टेट्स टू अमृतसर। उनको नहीं पता था कि अमृतसर में मार्शल लॉ लगा हुआ है, दे डिडंट नो अबाउट द मार्शल लॉ दैट वाज इम्पोज्ड इन अमृतसर, नहीं पता था। तो ऑन 13 अप्रैल, एक तो बैसाखी, कांग्रेस ने एक पीसफुल मीटिंग रखी थी इन जलियांवाला बाग। कांग्रेस ने पीसफुल मीटिंग बुलाई हुई थी इन जलियांवाला बाग ऑन 13 अप्रैल 1919। पीसफुल मीटिंग हम कहेंगे वाज कॉल्ड बाय कांग्रेस इन जलियांवाला बाग ऑन 13 अप्रैल 1919। ये तो पीसफुल मीटिंग बुलाई थी, तो पीपल जो आउटसाइडर्स आए हुए थे ना टू अमृतसर फ्रॉम अदर स्टेट्स, दे वेंट टू जलियांवाला बाग विद देयर किड्स, वो भी वहां पे चले गए। अगर उन्हें पता होता ना ये मार्शल लॉ लगा है, तो वो कभी भी अपने बच्चों को साथ लेके नहीं जाते। दे वेंट टू जलियांवाला बाग विद देयर किड्स, वो तो मेला देखने आए थे बैसाखी का, बट वो जलियांवाला बाग चले गए। अब जनरल डायर को लगा कि लोगों ने उसके जो ऑर्डर थे ना उसे डिसओबे किया, क्योंकि उसने मार्शल लॉ लगाया हुआ था, तो उसे लगा कि उसके ऑर्डर्स डिसओबे हुए। तो जनरल डायर एंटर्ड द जलियांवाला बाग, क्योंकि लोग इकट्ठे हो गए ना, तो उसने तो मना किया था अकॉर्डिंग टू दिस लॉ। तो जनरल डायर एंटर्ड द जलियांवाला बाग एंड ही ब्लॉक्ड द नैरो गेट ऑफ दिस बाग। जलियांवाला बाग में अभी भी देखो नैरो गेट ही है। ही ब्लॉक्ड द गेट एंड ही ऑर्डर्ड हिज ट्रूप्स टू फायर ऑन अनआर्म्ड इंडियंस। वो तो बेचारे अनआर्म्ड थे। They went to Jallianwala Bagh with their kids. वो तो अपने बच्चों के साथ गए हुए थे। तो General Dyer ने order किया troops को to enter to fire on unarmed Indians. अब इस Jallianwala Bagh incident में many Indians lost their life. Many आप कहोगे बहुत injured हो गए। कितने बच्चे थे जिनके parents नहीं गए थे, lost their parents. तो इस वजह से आप इसमें बताओगे, ठीक है? जलियांवाला बाग इंसिडेंट पे नोट आता होता है पेपर में। ऑन 13 अप्रैल 1919 कांग्रेस कॉल्ड पीसफुल मीटिंग एट जलियांवाला बाग इन अमृतसर। तो फिर आप यहाँ पे बताओगे इन दोस डेज देयर वाज मार्शल लॉ दैट वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय जनरल डायर इन अमृतसर। तो मैनी आउटसाइडर्स, मैनी पीपल फ्रॉम अदर स्टेट्स केम टू गोल्डन टेम्पल एंड दुर्गियाना मंदिर ड्यू टू बैसाखी फेयर। With their kids, they went to Jallianwala Bagh. General Dyer, this was not tolerated by General Dyer. He entered the Jallianwala Bagh with his troops, blocked the narrow gate, ordered his troops to fire on unarmed Indians. So many people lost their life and many got injured. Many children lost their parents. Many parents lost their children. ये सब कुछ वहाँ पे हुआ. Many people lost their life. तो ऑल इंडिया वाज शॉक्ड ड्यू टू दिस इंसिडेंट। तो इस इंसिडेंट को देख के गांधी जी को भी दुख हुआ, होल इंडिया वाज शॉक्ड। अब आफ्टर जलियांवाला बाग इंसिडेंट देयर वर स्ट्राइक्स इन होल ऑफ इंडिया। अब पूरे इंडिया में फर्स्ट स्ट्राइक्स हो गई, पीपल सरेंडर्ड द हाउसेस ऑफ ब्रिटिश ऑफिशियल्स। तो ब्रिटिश ऑफिसर्स लोगों ने सब, पीपल अटैक द ऑफिशियल बिल्डिंग्स, तो लोग भड़क गए। तो इस वजह से ब्रिटिश जो थे उन्होंने स्ट्रिक्ट मैथड्स अडॉप्ट किया, द अडॉप्टेड स्ट्रिक्ट मैथड्स टू स्नब द पीपल। अब उन्होंने क्या क्या किया, ब्रिटिश फोर्स्ड सत्याग्रहीज, दे गिव स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स टू सत्याग्रहीज। उन्होंने सत्याग्रहीज को बहुत स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स दी। दे फोर्स्ड देम टू रब देयर नोजेस, to crawl in the streets of Amritsar, to come out from the streets of Amritsar by crawling. उन्होंने कहा कि अगर आपने बाहर आना ना स्ट्रीट में से, तो आप क्रॉल करके आओगे। Force them to crawl in the streets of Amritsar. Force them to rub their noses.
फोर्स देम टू डू सलाम टू ऑल साहिब्स. उन्होंने कहा ये सब जितने भी साहिब्स मीन्स ब्रिटिश, टू डू सलाम टू ऑल साहिब्स, उन्होंने कहा सबको सलाम करना पड़ेगा आपको. तो इस वजह से जो ब्रिटिश थे ना, दे टर्न्ड मोर हॉस्टाइल, दे टुक स्ट्रिक्ट एक्शन टू गिव पनिशमेंट्स टू द इंडियंस. तो इस वजह से उन्होंने खूब स्ट्रिक्ट मेथड अडॉप्ट किए टू गिव पनिशमेंट्स टू द सत्याग्रही. तो अब गांधी जी को ये सब देख के दुख हुआ एंड ही डिसाइडेड टू कॉल बैक सत्याग्रह मूवमेंट. उन्होंने सत्याग्रह मूवमेंट वापस ली बिकॉज देयर वॉज वायलेंस. तो सत्याग्रही भी वायलेंट हो चुके थे कहीं ना कहीं, ब्रिटिश उनको स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स दे रहे थे. तो गांधी जी डिसाइडेड टू कॉल बैक सत्याग्रह मूवमेंट. अब उन्होंने सत्याग्रह मूवमेंट वापस लेने का डिसीजन लिया. नाउ ही डिसाइडेड टू लॉन्च नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट. अब पेपर में पूछते होते हैं विच मूवमेंट वॉज कॉल्ड बैक बाय महात्मा गांधी आफ्टर जलियांवाला बाग इंसिडेंट. कौन सी मूवमेंट गांधी जी ने जलियांवाला बाग इंसिडेंट के बाद वापस ली, तो वो कौन सी मूवमेंट है? सत्याग्रह मूवमेंट. और कौन सी मूवमेंट गांधी जी ने जलियांवाला बाग इंसिडेंट के बाद लॉन्च करने का डिसीजन लिया? दैट वाज नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट. तो सत्याग्रह मूवमेंट आई थिंक क्लियर, उनके थ्री राउंड्स क्लियर है आपको, ठीक है? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, देन थ्री राउंड्स दैट वाज टेकन बाय महात्मा गांधी. पहले तो आते ही ऑल इंडिया का राउंड लिया था अपने पोलिटिकल गुरु के कहने पर. देन ही टुक थ्री सत्याग्रह राउंड्स ड्यूरिंग सत्याग्रह मूवमेंट. ईयर वाइज लर्न करने हैं. देन 1919 में देखो क्या क्या हुआ. फर्स्ट ऑफ ऑल तो हड़ताल, पहले तो रॉलट एक्ट, रॉलट एक्ट जस्टिस रॉलट के अंडर, उसमें क्या क्या था, क्यों से ब्लैक बिल बोला गया. देन हड़ताल डेट उसकी 6 अप्रैल 1919. देन ब्रिटिश कॉल जनरल डायर, 10 अप्रैल वो इंडिया आ गया, अमृतसर पहुंच गया. आते उसने क्या लगाया, मार्शल लॉ. अब 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग में कांग्रेस ने एक मीटिंग रखी हुई, उधर से बैसाखी भी थी. तो लोग जो थे दूसरे स्टेट से आए थे वो जलियांवाला बाग चले गए टू अटेंड दिस. उन्होंने कहा चलो हम मीटिंग भी देख लेते हैं, वो बच्चों को लेके वहां चले गए. जनरल डायर को लगा कि उसके इस लॉ की लोगों ने इस लॉ को डिसओबे किया है, मार्शल लॉ को. तो अब वो कहाँ चला गया, जलियांवाला बाग. Fired on unarmed Indians, blocked the narrow gate, fired on them. तो ये सब, तो क्योंकि इस इंसिडेंट में बहुत लोग मरे तो होल इंडिया वॉज शॉक ड्यू टू दिस मूवमेंट. अब पूरे इंडिया में स्ट्राइक्स हुई, स्ट्राइक्स में भी सब कुछ हुआ, जो जो फिर लोग वायलेंट हुए, ब्रिटिश के घरों पर अटैक किए, बिल्डिंग्स पे अटैक, ऑफिशियल बिल्डिंग्स पे अटैक किए, ब्रिटिश गुड्स को जलाया, सब कुछ जो जो फिर स्ट्राइक में हुआ, लोग वायलेंट हो रहे थे जगह जगह. तो ब्रिटिश ने भी कसर नहीं छोड़ी, उन्होंने सत्याग्रही को स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स दी, फोर्स देम टू क्रॉल इन द स्ट्रीट्स ऑफ अमृतसर. ठीक, उन्हें कहा क्रॉल करके आओ, डू सलाम टू ऑल साहिब्स, सारे ब्रिटिश को सलाम करो, एंड रब देयर नोजेस, उनको कहा अपने नोजेस रब करो. तो इस वजह से ब्रिटिश ने उनको पनिशमेंट्स दी. तो सारा कुछ ये जो था दैट वॉज नॉट टॉलरेटेड बाय गांधी जी, एंड ही डिसाइडेड टू कॉल बैक हिज सत्याग्रह मूवमेंट. उन्होंने कहा ये मूवमेंट को वापस लेंगे. तो दिस मूवमेंट वॉज कॉल्ड बैक बाय महात्मा गांधी आफ्टर जलियांवाला बाग इंसिडेंट. तो ये वापस भी क्यों ली, ये भी पूछ लेते होते हैं. दिस मूवमेंट वॉज नॉट अ मास मूवमेंट, इट वॉज लिमिटेड टू द एरियाज वेयर गांधी जी विजिटेड. ये एक मास मूवमेंट नहीं थी, बढ़ चढ़ के लोगों ने इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट नहीं किया हुआ था. ये पूछ लेते होते हैं भाई गांधी जी कॉल्ड बैक दिस मूवमेंट. एक तो वायलेंस हो रही थी, जगह जगह वायलेंस हो रही थी, गांधी जी वॉज नॉट इन द फेवर ऑफ वायलेंस. तो नेक्स्ट आप कहोगे इट वॉज लिमिटेड टू द एरियाज वेयर गांधी जी विजिटेड. तो इन अदर पार्ट्स ऑफ इंडिया पीपल डिड नॉट नो अबाउट दिस मूवमेंट, बाकी पार्ट्स में लोगों को इस मूवमेंट के बारे में इतना पता नहीं था. इट वॉज नॉट अ मास मूवमेंट, ये मास मूवमेंट भी नहीं थी. बट नाउ गांधी जी वॉन्टेड टू लॉन्च मास मूवमेंट, अब वो मास मूवमेंट लॉन्च करना चाहते थे. नाउ ही वॉन्टेड टू ज्वाइन हैंड्स विद मुस्लिम्स ऑल्सो, उनको था कि मुस्लिम्स के साथ अगर हैंड ज्वाइन करेंगे ना तो ये मास मूवमेंट बन जाएगी, नॉन कोऑपरेशन. और सच में उन्होंने किए भी,
तभी इस मूवमेंट को फिर बाद में हमने कहा नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट, इसको मैं अभी आज नहीं करवा रही। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट अगर पूछा जाए तो कब लॉन्च हुई, तो ये आपका ईयर है 1920। नॉन कोऑपरेशन, अगर नॉन कोऑपरेशन खिलाफत का पूछा जाए तो जनवरी 1921। नो इज इट क्लियर? नॉन कोऑपरेशन अकेली 1920, अगर नॉन कोऑपरेशन खिलाफत साथ में पूछा जाए तो वो है जनवरी 1921। तो लर्न लाइक दिस, अभी जितना किया आज आपने